Welcome to Samanvay Space, a non-profit cultural organization dedicated to the preservation, promotion, and appreciation of all forms of Indian arts and literature, both locally and globally. We organize cultural events, support artists, work with local communities, and collaborate with organizations and institutions to create a space where art, culture, and community come together. I'm Dr. Sharmila Nagaraj Nandala. I'm advisory board at Samanvay India and your host for this evening's conversation with a very exceptional, experienced, renowned and acclaimed folklore artist, Shri Khem Vaishnavji. It is my proud privilege to be in company with him and all of you. I'm very happy to be presenting him to Samanvay Space audience from across the world. Thank you, Pavan Jain and Fauzia Faruqi, for having me on board and for hosting some wonderful programs through this platform since March this year. This conversation would be in Hindi after this introduction. India gave many materialistic, non-materialistic, spiritual, art, craft, and high technology to the world. In the pandemic times, it showed the world the best way to greet is through namaste. It gave concoctions from the kitchen cabinet to keep the virus at bay. It gave herbs from the kitchen garden to boost immunity. Today, Bharat is in a good spotlight for all these things, which was considered not so progressive and cool. This pandemic gave us all the time to reflect, to set back and enjoy all the richness and goodness this country has to offer. People around the world are taking time to engage, collaborate, and promote arts and crafts and the culture of India. In this endeavor, we have today Shri Khem Vaishnavji from Bastar, Chhattisgarh. Bastar is a culturally significant region in the state of Chhattisgarh, home to a number of oral epics and folk tales. About 70% of total population of Bastar belongs to its various tribes. It's known for handicrafts such as dokra, metalwork, and woodcraft. Bastar boasts uniquely or exquisite vessels, jewelry, and decorative images of deities. Khemji's folktale narration follows the oral narration of the tale of his native region. I have known Khemji since 1993. We met first time at the Shilpa Ramam annual crafts festival in Hyderabad. And since then we have kept in touch. 1993 was not the year of technology. It was year of inland letters and STDs still. So we kept through inland letters. I don't know how many of you in the audience have experienced the blue little envelope where we used to write letters. And then a phone call used to be an STD. And then from there to email, to mobile phone, to WhatsApp, and now on this platform. Thank you so much for having us. A little bit about Khemji. His journey started in 1979 at the age of 21 years with an exhibition of art in the Jahangir Art Gallery. From there to many major cities in India and various art galleries in Japan, France, New Zealand, Russia, Egypt, and America. National Folklore Support Center, Chennai, has his work published as Encyclopedia India for Children. He has been awarded the prestigious award Kala Guru by ICCR, New Delhi, for adopting and nurturing the Guru Shishya Parampara. He was also instrumental in collaborating with West Highland Animation Company from Scotland in making 5 animation films featuring various aspects of Bastar. He's known for active promotion and participation in Bastar folk music and films. We will know more about him, his folk art and folk music as we go into this conversation. Let me tell the audience the program. So we have a question answer
it's an interview mode. And we have a little video where he has shown us, I mean, we have recorded and the natural extraction of colors for his craft, and followed by a demo. So he will be demonstrating the art as well. And after that, we will take some Q&A questions, question and answer session from the audience, if any. Khemji, welcome. Welcome to Samanvay Space. Samanvay Space, aapka bahut bahut swagat hai. Dhanyavaad. Dhanyavaad, ma'am. Main Samanvay Space ko specially dhanyavaad dena chahta hoon ki aaj mujhe 50 साल के बाद मुझे एक इतना बड़ा मंच मिला है जिसके माध्यम से मैं इतने सारे लोगों को कुछ अपनी यहाँ बस्तर की कला के बारे में बताना चाह रहा हूँ। फौजिया फारूकी जी, पवन जैन जी और स्पेशली शर्मिला नागराज नंदुला जी का मैं विशेष आभारी हूँ जिन्होंने मुझे इस मंच में ला के खड़ा किया है। धन्यवाद। हाँ, तो हम शुरू करते हैं। तो खेम जी, बताइए आपकी कला की विशेषता और आपने कब और कैसे इसकी शुरुआत की? मेरी उम्र उस समय 10-12 साल के आसपास की रही होगी जब मैं दीवालों में घर में अपने घर के दीवालों में कुछ कुछ चित्र बनाया करता था। तो मेरी माँ जो है वो लोक परंपरा से जुड़ी हुई थी, गांव की थी, तो उनका कहना था कि क्यों ना इसको एक जगार, जो लक्ष्मी जगार जो आयोजन होता है गांव में, वहां इसको पेंटिंग कराया जाए लोक चित्रों का। तो मैं चित्र ऐसे ही बनाता था। जब मेरी बारी आई, गांव में गया मैं, उस समय 25 दिन की छुट्टी होती थी, मैं पढ़ता था उस समय, तो 25 दिन की छुट्टी होती थी। इसी बीच में धान के फसल के ऊपर यहाँ का एक बहुत बड़ा महाकाव्य होता है लक्ष्मी जगार, वो लक्ष्मी जगार गाँव में आयोजन हो रहा था। तो उस समय ये सामाजिक, एक एकल भी करते हैं, पारिवारिक भी करते हैं और सामाजिक रूप भी करते हैं। तो देवगुड़ी, मतलब एक मंदिर जो गांव में उसको देवगुड़ी बोलते हैं, उस देवगुड़ी में उसका आयोजन किया गया था। और उस आयोजन में मुझे सबसे पहले लोक चित्र का, मतलब परिचय मेरा जो हुआ, लोक चित्र का परिचय वहां हुआ मेरा। तो गुरुमाएं जो होती है, पारंपरिक गायिकाएं जो होती है, जो महाकाव्य गाती है, जो अलिखित महाकाव्य था वो आज लिखित में आ गया, लेकिन उस अलिखित महाकाव्य का जो है वो खुद गा के बजाती हैं, धनकुल वाद्य से बजाती हैं, और वो 10-11 दिन तक के कम से कम चलता है। उस पीरियड में मैंने वहां पर जाके चित्र बनाया, तो चित्र भी ऐसा कि मुझे ना रंग का ज्ञान था, ना ब्रश का ज्ञान था, कुछ ज्ञान नहीं था। गुरुमाए लोग जो है वो सेम पत्ती का कलर और हल्दी, जो कच्चा हल्दी होता है उसका जूस निकाल के, रस निकाल के, और तीसरा गेरू मिट्टी वगैरह जो होता है, साफ्ट होता है, जो खड़िया पत्थर जिसको बोलते हैं, उन सब चीजों का कलर निकाल के मुझको बताया गया। उससे मैं ब्रश का मुझे मालूम नहीं था, तो एक खजूर का वो होता है, खजूर नुमा एक छिंद नामक पौधा होता है, उस पौधे के तने से उसको ब्रश नुमा बना के और उस कलर को लेके मैं दीवार में चित्रांकन किया। तो चित्रांकन करने से उन्होंने बताया कि ऐसा बॉर्डर बनेगा, यहाँ पर ये चित्र बनेगा, यहाँ ये चित्र बनेगा, ऐसे गुरुमाए के पूरा निर्देशन में मेरा जो है काम चालू हुआ। और वो चित्र जब बना तो गुरुमाए लोग खुश हो गए, बोले बढ़िया चित्र बना और इस चित्र को तुम आगे बढ़ाओ, क्योंकि अभी तक के ये दीवार में बन रहा है, तो इस परंपरा को, इस लोक चित्र की परंपरा को और आगे बढ़ाना है, ऐसा करके उन्होंने गुरुमाए के द्वारा मुझे मतलब निर्देश दिया गया। तो अब ये 10-12 साल की उम्र से मैं काम चालू किया। उसके बाद अब वहां से जगदलपुर में, मैं हम लोग जगदलपुर करके शहर है वहां रह रहे थे, वहां से फिर हम लोग अभी जहाँ पर मैं रह रहा हूँ यहाँ पर पिताजी का ट्रांसफर हुआ, तो पिताजी का ट्रांसफर होने के बाद हम लोग यहाँ आ गए। तो यहाँ वो माहौल 4-5 साल तक माहौल नहीं मिला। मैं ढूंढ रहा था कि कहाँ लक्ष्मी जगार होता है, तो बहुत दूर दूर के गाँव में पता चलता था कहाँ लक्ष्मी जगार होता है, मैं वहां जाके संपर्क करता था। संपर्क करने के बाद बताता था कि ये लोक चित्र जो आप बनवाते हैं इसको मैं बनाऊंगा, तो उसके बदले में मुझे नारियल, धोती, चावल, दाल, ये सब मान सम्मान के रूप में मुझे दिया करते थे, तो कुछ पैसे भी मिला करता था। तो ये जो परंपरा को मैंने ध्यान में रखा, और मेरी मुलाकात उस समय हुई
बहुत बड़े शिल्पकार रहे हैं डॉक्टर जयदेव बघेल, बेल मेटल के बहुत बड़े आर्टिस्ट हैं, वो थे वो मतलब, तो उनसे परिचय हुआ मेरा 1977 में। 1977 में परिचय जब हुआ तो उन्होंने कहा कि जहांगीर आर्ट गैलरी में मेरा एग्जीबिशन है, तुम उसके लिए कुछ तैयार करो। तो जहांगीर आर्ट गैलरी में बनाने के लिए मेरे पास रंग वंग कुछ नहीं था। मैं बोला कैसे बनाऊं, जयदेव भाई कैसे बनाऊं, मैं कैसे बनाऊं इसको। तो उन्होंने कहा कपड़े पर बनाओ, कपड़े पर बनाओ और उसको फ्रेम करके अपन ले जाएंगे, या पोस्टर में जैसे कागज में होता है कागज में बनाओ। तो उस मैं तो दीवार में अभी तक बनाता रहा हूँ। अब वो छोटा रूप जब हुआ तो मुझे काफी दिक्कत हुई, छोटा जब रूप हो गया उसका तो मुझे काफी दिक्कत हुई। और वो सब फिर चित्र को बना के 4 या 5 चित्र बनाया था, जो वहां पर जयदेव भाई ने स्पेशली जहांगीर आर्ट गैलरी में उसको प्रदर्शित भी किया था, काफी अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला था। उसके बाद से 79 में जब पहला प्रदर्शनी हुआ मेरा, तो उसके बाद से निरंतर मेरा जो है इस लोक चित्र में काम चल रहा है। उस समय के चित्र जो बनते थे वो थोड़े रंग जो थे मेरे पास गेरू मिट्टी वगैरह के रंग हुआ करते थे, और आज आधुनिक समय आ गया है और मैं सेमी पत्ते का भी रंग का यूज किया, गेरू मिट्टी भी बनाया, नदी के किनारे जो मिलने वाले पत्थर है उनका भी यूज किया, खड़िया चाक जो बनता है सफेद चाक आता है, छुई मिट्टी आता है, मिट्टी के रंग से, वनस्पति रंगों से, मतलब वनस्पति रंगों से बनाता रहा मुझे। जी मैं प्रेक्षकों को बताना चाहूंगी कि खेम जी अभी हाल ही में रिटायर हुए हैं। जी 43 years of service in government, he was with the जी नगर पालिका, he जी was with the जी municipal जी corporation of छत्तीसगढ़। he retired recently and he used to take often leave and go for exhibitions and all that. So 43 years of service in government and 50 plus years of keeping this kala alive, keeping this folklore alive. So for audience, I would like to mention that there is a participant here where you can actually see the work of Khemji. So that's it's being showcased. So you can see that whatever he has done in acrylic on paper is being exhibited in one of the windows. खेम जी बताइए कि ये बस्तर के लोक चित्र का सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व क्या है? जी देखिए मैम, बस्तर के लोक चित्रों का महत्व जो है, यहाँ 2 या 3 तरह के चित्र बनाए जाते हैं। पहला है गोंडी समाज का जो होता है, गोंड गोंड लोग जो चित्र बनाते हैं वो घोटुल में बनाते हैं, और घोटुल में चूंकि वो शिकार शिकार से संबंधित रहता है या उनके जनजीवन से संबंधित रहता है, ये ऐसे चित्र बनाते हैं। और एक होता है जो मृत्यु में एक जो दंडामी माड़िया जो होते हैं वो इधर साउथ में वो मेमोरी पिलर के रूप में उसका चित्रांकन करते हैं। लेकिन मैं जो करता हूँ ये जो है जगार शैली, इसको जगार शैली का जो पेंटिंग कहा जाता है। जगार एक महाकाव्य है, लक्ष्मी लक्ष्मी जगार, और दूसरा एक तीजा जगार, धनकुल तीजा जगार जिसको बोलते हैं। इन विशेष आयोजनों में इनका चित्रांकन दीवालों में किया जाता है। और वो भी कब, जैसे देखिए लक्ष्मी जगार है तो लक्ष्मी जगार का आयोजन जो है, मैं जैसे बताया पहले कि एक व्यक्तिगत भी करता है, कुछ समाज वाले मिलकर करते हैं, ऐसा करके उसका आयोजन करते हैं, अनुष्ठान रखते हैं। उस अनुष्ठान में लक्ष्मी मतलब लक्ष्मी और नारायण राजा मतलब विष्णु, तो एक एक महाकाव्य है, इनके ऊपर एक महाकाव्य है, लगभग 30,000 से ऊपर लाइन, 30,000 से ऊपर लाइन में है गाने का। उसपे ये लोक गायिकाएं गाती हैं, और इसका समापन जो होता है वो गुरुवार दिन ही होता है। अब मैं पूरा डिटेल में बता रहा हूँ इसका। तो लक्ष्मी मतलब जो धान के खेत में जो फसल कटाई हो जाता है, ये जनरली अक्टूबर नवंबर से लेके जनवरी फरवरी तक के इसका आयोजन करते हैं बस्तर क्षेत्र में। तो धान की फसल को एक ऐसा ऐसी मान्यता है कि धान माने लक्ष्मी का रूप है वो, तो उसके जरिए जो सामाजिक मान्यता है, धान को हम यदि लक्ष्मी मान के यदि उसकी पूजा करें और उसका यदि अनुष्ठान रखें और विधि विधान से पूजा करें, तो निश्चित रूप से धन धान्य हमको मतलब फलित होगा।
अच्छे अच्छे ढंग से हमको मतलब धंधा से किसी प्रकार की कोई तकलीफ नहीं होगी, रोग दोष नहीं होंगे, ये ऐसी मान्यता है, सामाजिक मान्यता ये भी है। और इसका सांस्कृतिक महत्व बोलिए तो क्योंकि एक जन्म से लेकर मृत्यु तक के संस्कारों में लोक चित्रों का बहुत महत्व है। जन्म से लेकर मृत्यु तक संस्कार जो भी हो रहे हैं उसमें, जैसे जन्म होता है बच्चे का तो उस समय भी बाना बाधा लिखते हैं, चौक पूरते हैं, वो भी लोक चित्रों में आता है, ठीक है। और जैसे शादी बर ब्याह होता है, जो जो संस्कार आगे बढ़ते गए, लड़का या लड़की जो आगे बढ़ते गए उम्र में, आगे शादी होने लगी तो शादी के समय भी जो शादी के मंडप में जो चौक पूरते हैं, चारों तरफ चौक पूरते हैं, वो सब जो चित्रांकन करते हैं वो भी लोक चित्र में आता है। तो इस प्रकार से उसका सांस्कृतिक और सामाजिक महत्व है। तो मैं लक्ष्मी जगार के बारे में बताना चाह रहा हूँ, लक्ष्मी जगार का जो सामाजिक और सांस्कृतिक महत्व बताना चाह रहा हूँ मैं। इसमें देखिए गुरुवार को ही संपन्न होता है, बृहस्पतिवार के लिए इसका समापन किया जाता है ना। तो शुरुआत किसी दिन भी होता है, जैसे 3 दिन का होगा तो मंगल बुध और गुरु, है ना। और यदि 11 दिन का होगा तो उस हिसाब से वो डेट जो तिथि है उस तिथि को फिर प्रारंभ करके गुरुवार को ही खत्म समापन किया जाता है। ऐसा मानना है कि यदि मैंने उसको लखीमबार भी बोलते हैं यहाँ की भाषा में, यहाँ की बोली, हाँ लखीमबार, बृहस्पतिवार को लखीमबार भी बोलते हैं। तो लक्ष्मी का उस दिन यदि घर में आगमन हो जाए, मैंने धाम की बाली जो लेके आते हैं उसका यदि आगमन हो जाए तो हमारे लिए और समाज के लिए काफी अच्छा रहेगा, ये मान्यता है इसकी। सब लोक चित्र का तो यही महत्व है ना खेम जी, की आप पटचित्र देख लीजिए, उड़ीसा का पटचित्र देखिए, हमारे पास वरंगल की पटचित्र है, और गुजरात की एक परंपरा है मारी गाथा, जहाँ पे पूरे जीवन का जो स्टेजेस है वो एम्ब्रॉयडरी किया जाता है। तो इसका पैरेलल्स कैसे हैं बताइए, कि जैसे आपकी कला है जी। वैसी कला और कहाँ कहाँ पर है भारत में? अब इतना तो मुझे इसका ज्ञान नहीं है मैम, ना मैं पढ़ा लिखा ज्यादा हूं मैं, तो मेरे ख्याल से उड़ीसा में जो है, उड़ीसा उड़ीसा में ही इसका ज्यादा मेरे को, क्योंकि बहुत पास में है, हमारे बस्तर से पास में लगा हुआ है, तो वहां भी इसके संस्कार जो होते हैं वो संस्कारों का वहां पर चित्रांकन किया जाता है। ऐसा मैं पर्टिकुलर जाके देखा तो नहीं हूं मैं, लेकिन ऐसा सुनने में आया है और कहीं कुछ किताब में भी पढ़ा हूं मैं। तो ये बस्तर के जो लोक चित्र है, बस्तर के लोक चित्र विशेष रूप से मैं बताना चाह रहा हूँ कि जन्म से लेकर मृत्यु तक के संस्कार होते हैं, और उस संस्कारों को मैंने देखा है और उसको बनाने की भी कोशिश किया, प्रयास भी किया और प्रदर्शनी में भी उसको लगाया हूं मैं। तो इस ढंग से मैंने मेरा जो जो अनुभव रहा है, मेरा जो अनुभव रहा है बस्तर के लोक चित्रों का, बस यहीं तक सीमित है। तो हमारे पास भी है आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, जैसे हम हमारी परंपरा है कलमकारी की, तो वो पहले मंदिरों में की जाती थी। तो पूरा महाभारत रामायण ये सब करते थे, फिर वो मंदिरों से निकलकर कपड़े पे आया। तो अभी दो शैली है उसमें, एक शैली हमारी होती है कालाहस्ती कलमकारी की, जो पेन वर्क होता है कपड़े पे कलम से करते हैं, इसीलिए कलमकारी बोलते हैं उसको, और एक शैली है जो ब्लॉक प्रिंटिंग करते हैं नेचुरल डाइस से, वो पेडाना कलमकारी मछलीपट्टनम की होती है। और जैसे आपकी स्टाइल है, आपका जो बनाने की शैली है, वैसी शैली हमारे पास वरंगल की है पटचित्र, वरंगल की, अच्छा अच्छा वो भी बहुत मिलती जुलती है आपकी शैली से। तो धन्यवाद। तो आप ये बताइए कि आपके प्रदर्शनी हुई है काफी सारे देश विदेश में, काफी सारे और उसमें आपको देश विदेश जाने को मिला, तो आपको कैसे लगता है कि भारत में लोग आपके चित्र को कैसे देखते हैं, और जब आप बाहर जाते हैं तो बाहर के लोगों का प्रोत्साहन कुछ अलग मालूम होता है आपको, आपको कैसे लगता है? जी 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 हाँ, अपने अपने देश में मैंने जहां जहां भी बड़े महानगरों में जिसका प्रदर्शनी भी किया, वर्कशॉप भी किया मैंने, तो इसके बारे में कई लोगों को जिज्ञासा रहती है कि बस्तर में तो कई तरह के चित्र बनाए जाते हैं, अच्छा यहाँ शैल चित्र भी मिले,
शैलचित्र भी मित्र, जो रॉक पेंटिंग जिसको बोलते हैं ना, वो भी यहाँ पर मिले। अब ये जो चित्रकला, जैसे आपने कहा कि वारंगल में जो जो चित्र है वो दीवाल मंदिर से निकल के कपड़े में आया, हाँ इसको ये मेरा सौभाग्य कहना चाहिए कि जो अपन देवगुड़ी में मंदिर में, मतलब एक मंदिर ही कहें उसको, देवगुड़ी में जो आयोजन होता था या घर में जो आयोजन होता था जहां पर दीवाल में जैसे बनाते थे, उसको निकाल के मैंने भी कपड़े में पेपर में करके प्रदर्शनी के लिए बाहर ले गया, और देश में जितने भी उसके मर्मज्ञ, कला मर्मज्ञ मिले तो सबने सराहा है, और इसका जो मतलब जो मूल्य जो जो मिला, जो मूल्यांकन जो हुआ वो काफी काफी हद तक के सही रहा, कि मैंने बस्तर की लोक चित्रकला जो है आज दीवाल में जो थी उसको आपने यहाँ पर प्रदर्शनी में रखा है, और वर्कशॉप में भी कई बच्चे सीखे हैं मेरे से। जी तो आपकी गुरु शिष्य परंपरा की जो शैली है, मतलब आप जो करते हैं, तो आपके पास जी अभी भी विद्यार्थी आते हैं? ठीक हाँ, विद्यार्थी आते हैं मैम अभी भी जी इसी कला सीखने के लिए। ये है कि कुछ आगे नहीं बढ़ पाए कुछ लोग, है ना, वो अच्छा दूसरा दूसरी कला को अपना लिए, केवल सीखते तक 2 महीना 3 महीना सीखे, उसके बाद वो केवल डिजाइन भर कर लेते हैं, उतना करके वो छोड़ देते हैं। इसको बढ़ाने के लिए जैसे क्या आगे मतलब देते रहने। जी हाँ, तो आप जैसा तो कमिटमेंट मुश्किल है। 50 साल, 12 साल की उम्र से लेकर के आज तक जी जी आपने नौकरी करते हुए नौकरी इतना करते उसको प्रैक्टिस किया और देश विदेश ले गए, उतना कमिटमेंट शायद मतलब मुश्किल है। और आज जी आजकल के पीढ़ी में तो थोड़ा सा फास्ट, हर कोई चीज फास्ट होना उनको पसंद है। अब नगर पालिका की नौकरी में ऐसा है कि पब्लिक रिलेशन का वो जॉब है, और वहां पर इस प्रकार के काम आते रहे हैं, और मैंने तनाव भी काफी झेला मैं, लेकिन इन सबसे मैं जो कला का सेवा जो कर रहा हूं, मैं कला के सेवा में मैं इस चीज को बाधा आने नहीं दिया। मैं कला के सेवा में जब भी मुझे ऐसा मौका मिला कि मुझे जाना चाहिए, मैंने छुट्टी ले ली, थोड़ा अफसर से भी मतलब तनातनी हुआ, कुछ हुआ, भले भले तनख्वाह कट जाए कोई बात नहीं, लेकिन मैं जाऊंगा। ये मैं ठान के जो है 50 साल जो है, 50 साल की अब नौकरी में, मैंने 43 ईयर में जो मैं नौकरी किया, मैं उस नौकरी को करते हुए मैंने जो प्रदर्शनी किया, उसी बीच में मेरी नौकरी लगी, 77 में मेरी नौकरी लगी, और 2020 में मैं आज अभी जुलाई में रिटायर हुआ हूँ मैं। तो इस बीच का जो समय रहा है काफी संघर्ष में रहा है मेरे लिए, नहीं, अब आपका लेकिन प्रोग्राम फुर्सत हो गया। बहुत पहले हमने सोचा था, लेकिन आप इतने व्यस्त रहते थे तो हमने बोला कि रिटायरमेंट के बाद ही करेंगे आराम से। तो जी। मैं प्रेक्षकों को बताना चाहूंगी कि मेरे पीछे आप सोच रहे होंगे ये साड़ी मैंने क्यों लटकाई है। तो हाँ ये 1993 में जब खेमजी से मैंने पहली बार शिल्पारामम में उनसे मुलाकात हुई, तो मैंने बोला कि ये जो कला है, ये बिकॉज मेरा एक्सपर्टीज और मेरा पैशन है हैंडलूम, तो उस पे इस कला को कैसे ट्रांसलेट किया जाए। तो मैंने एक कोशिश की, ये टसर की साड़ी है, अगर आप देख पाते हैं तो इनका जो स्टाइल है, इन्होंने मुझे बटर पेपर पे ड्रॉ करके भेजा, पोस्ट से आया था। एंड जी देन आई हैव ट्रांसलेटेड दैट इनटू अ सिंगल थ्रेड नीडल एम्ब्रॉयडरी ऑन टसर सिल्क। सो दिस इज व्हाट इट इज, एंड दिस इज फ्रॉम 1993, सो यू कैन इमेजिन, एंड आई स्टिल वेयर इट, एंड इट्स वन ऑफ माय फेवरेट्स। सो खेम जी, 50 जी साल से आप ये कला में व्यस्त रहे इसमें, तो आपने क्या देखा इस दरमियान, आपने क्या देखा कि रंगों में क्या तब्दीलियां आई हैं, मटेरियल में क्या तब्दीलियां आई हैं, और शैली में क्या तब्दीलियां आई हैं? देखिए मैम, मैं जैसे बताया कि सेम पत्ते का जो कलर है, एक स्याही की टिकी आती थी, लाल रंग की, हरी रंग की, काली रंग की और नीली रंग की, ये 4 रंग की टिकिया मिलती थी, स्याही की टिकिया, मैं जब बचपन में बनाता था, और गेरू मिट्टी मिलती थी, कोयले का उपयोग करने के लिए मना कर देती थी गुरुमाई लोग, कोयले का उपयोग नहीं किया मैंने। वो क्या करते थे, पैरे का जो है ना, धान का जो पैरा बच जाता है, धान का जो घास बच जाता है, उसको जला के फिर उसमें तेल मिला के, उसमें हल्का तेल मिला के फिर वो बॉर्डर वगैरह बनाना, तो उसका, लेकिन
कोयला को मना करते थे। तो ऐसे ढंग से जो रंगों का उपयोग जो मैंने वनस्पतिक रंगों का, लेकिन पेपर में भी बनाया, कपड़े में भी बनाया, तो वो इसका जो वो है रुकने का जो है वो स्थायी नहीं रहता था। कपड़े में या पेपर में बनाता था मैं, स्थायी नहीं रहता था। कुछ दिन के बाद में थोड़ा हल्का हो जाता था कलर, या पूरी तरह से टूट जाता था, पानी में धुल जाए तो निकल जाता था, इस ढंग से। तो अब कुछ लोग का डिमांड ये हुआ कि आप पोस्टर कलर क्यों नहीं यूज करते, तो धीरे से मैं पोस्टर कलर में उतरा। मैंने एक गेरू कलर को थोड़ा गोंद से भी मिला के मैं कोशिश किया था, गोंद मिला के भी उसको मतलब बनाया, मैं पोस्टर कलर से ही बनाया। उसके बाद धीरे धीरे आज जो स्थिति है, आज ऐसा है कि कैनवास जो ले रहा हूं मैं मार्केट में, जो मिल रहा है कैनवास मॉडर्न, उसमें तो उसमें एक्रेलिक पेंट से भी बना रहा हूँ। एक्रेलिक कलर जो है या आइल कलर है, जैसे दीवानों में बनाना है तो वो एनामेल क्या बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं दीवार में जो लगाते हैं, वो कलर से बनाता हूँ एक्सटीरियर पेंट, वॉल पेंट जी, वो भी दीवारों में बनाते हैं। तो क्या है, एक्रेलिक पेंट थोड़ा महंगा आता है, उसके कारण उसको आइल पेंट भी कुछ लोग आइल पेंट से बना लेते हैं, एनामेल पेंट जो आता है उससे, या फिर वो सीधा सीधा जो वॉल जो लगाते हैं दीवार में लगाते हैं उससे इमल्सन पेंट जी। इस ढंग से ये मैं रंगों का मतलब जो है शुरू से लेके अब तक की स्थिति में रंगों में जो परिवर्तन आया, ये रंगों का परिवर्तन मैंने देखा। दूसरी बात, पहले के जो डिजाइन जो थे, पहले के जो शेप बनते थे, वो फेस फेस जो है कभी इधर का कभी इधर का, लेकिन कुछ 10-15 साल 20 साल चलने के बाद में गुरु मायों ने कहा कि गुरु माया के निर्देशन में ही मैंने काम किया, मैंने अपना दिमाग कहीं भी नहीं लगाया। गुरु माया निर्देश देते थे, बोले नहीं इनका मुंह इधर बनेगा, हाथ पैर ऐसे बनेंगे, ये तीर पकड़ेगा, ये धनुष पकड़ेगा, ये ऐसा करेंगे, ऐसा नहीं, उनके डायरेक्शन में ही मैंने डिजाइन को जो है डिजाइन बनाता रहा हूँ। तो आज भी जो डिजाइन बना रहा हूँ वो गुरु माया के निर्देशन में ही मैं बनाता रहा हूँ। अब कुछ बुजुर्ग जो है जो इसके जानकार जो थे, उन्होंने भी बताया कि ये आपका जो चित्र है ये इस ढंग से बनना चाहिए। कलर को मैं रंगों को भर में थोड़ा सा परिवर्तन करके आज एक्रेलिक में कर रहा हूँ। कुछ जैसे अभी भी कुछ लोग का डिमांड होता है कि नहीं हमको पुरानी चीज चाहिए, पुरानी चीज चाहिए तो पेपर में चाहिए तो पेपर में, कपड़े में तो कपड़े, कपड़े को होता है मैं लट्ठे कपड़े का इस्तेमाल करता हूँ। लट्ठे कपड़े में क्या है, बहुत अच्छा इसका सेमी पत्ते का रंग हुआ, हल्दी को कूट के जो रंग निकालता हूँ उससे, और गेरू मिट्टी का, ये सबका उपयोग मैं आज करके देता हूँ। जो डिमांड है कुछ बोलते हैं एक्रिलिक चाहिए तो एक्रिलिक से बना के देता हूँ जी। ये कपड़े के बारे में थोड़ा और बताइए, जो आप कपड़ा बोल रहे हैं, लट्ठा कपड़ा जी, कॉटन होता है या सिल्क होता है? ये जनरली कवर ओवर चढ़ाने के लिए होता है, जैसे गद्दा है, गद्दे के ऊपर भी कवर चढ़ाते, पतला पतला महीन टाइप का कपड़ा होता है, गाढ़ा बोलते हैं, मसलिन गाढ़ा जो बोलते हैं, हाँ, बिना माड़ का रहता है वो, उसमें माड़ नहीं रहता है, ऑफ व्हाइट रहता है ना, मतलब ब्लीच नहीं रहता है जी जी। तो वो उसमें क्या है, इसमें जो रंग जो उभरता है, सेमी पत्ते का रंग है, हल्दी का रंग है, गेरू मिट्टी का रंग है, बहुत अच्छा उभरता है। और पोस्टर कलर भी बनाते हैं, उसमें पोस्टर कलर का भी उपयोग करते हैं, कई लोग बोलते हैं पोस्टर कलर से बनाते हैं, तो पोस्टर कलर से बना देता हूँ जी। हाँ, तो अब हम ये नेचुरल कलर एक्सट्रैक्ट का एक छोटा सा वीडियो देखेंगे, 5 मिनट का 6 मिनट का वीडियो है। इसमें आपको दिखेगा कि खेम जी कैसे रंग निकालते हैं, प्राकृतिक रंग, और कितनी आसानी से ये रंग हमारे इर्द गिर्द उपलब्ध हैं। और आज भी खेम जी ये एक उनका एक सेक्शन ऑफ आर्टवर्क अभी भी वो नेचुरल डाइज से ही करते हैं। तो हम एक छोटा सा वीडियो देखेंगे, उसके बाद में खेम जी डेमोन्स्ट्रेट करेंगे एक थीमेटिक ये पेंटिंग लेकर के, उसको नेचुरल कलर्स में डेमोन्स्ट्रेट करेंगे। सो लेट्स वॉच अ स्मॉल वीडियो नाउ। And I would like to tell the audience the background music, the flute, that is also played by Khemji. So I requested him, I knew that he would play, he plays a lot of instruments, very traditional to Bastar, but he loves flute.
So the flute which you hear in this video, apart from his commentary, is rendered by him as well. इसके बाद ये जो हरे
तो वो रही मतलब कैसे निकालते, कितने आसान है, पत्ते, हल्दी और बेर जैसे जामुनी रंग। तो अब हम देखेंगे, खेम जी ऑलरेडी एक छोटा सा क्या कहते हैं बॉर्डर तैयार करके रखे हैं, बट आप देखिएगा कि कितने सुंदर और आसान तरीके से, बिकॉज 50 इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस ना, देयर इज़ नो नीड फॉर drawing with pencil or anything, straight from the brush onto the paper with natural dyes. Khem ji, aap demonstration shuru kijiye please. Ji, ji. ये एक पूरा बॉर्डर बना हुआ है इसमें, और मैं चाह रहा हूँ कि इसमें बस्तर के जनजीवन का चित्रांकन करूँ। बस्तर के जनजीवन में जैसा कि आपको पहले ही बताया था मैं, इसमें जन्म से लेकर मृत्यु तक के और बहुत सारे इसमें संस्कार आते हैं, लेकिन ये संस्कार को छोटे से फ्रेम में दिखाना अनिवार्य नहीं समझता मैं, बन भी नहीं पाता है। दूसरी बात कि बस्तर में जो जनजीवन की जो शैली है यहाँ का जो चित्रांकन होता है या जो इस माध्यम से बनाते हैं अपन, इसको यहाँ की जनजीवन में जैसे बाजार जाना ये बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, बाजार जाना है, मछली पकड़ना है और होते हैं उनके जनजीवन में, उनको मैं जनजीवन के चित्रांकन के माध्यम से मैं आज यहाँ पर चित्र बता रहा हूँ। प्रद्युम जी, थोड़ा सा फोकस और पास में लाइएगा, ऑडियंस रिक्वेस्ट कर रही है कि चित्र थोड़ा, हाँ जी। सेम पत्ते का ही कलर है, सेम का जो वनस्पति रंग जिसको बोलना चाहिए, और एक हल्दी का रंग निकला हुआ है देखिए हल्दी में भी, और ये अभी अभी जो बना रहा हूँ मैं सेम पत्ते का कलर है, सेम पत्ते के रंग से इसको पेपर में बना रहा हूँ। Audience to pin the video, you can see it enlarged if you wish to. If you pin the video, it will be big. देखिए एक औरत पानी लेके आ रही है,
अपने घर की ओर आ रही है और इसके हाथ में एक हाथ में तूमा है, जो ये लौकी जो एक सब्जी होता है उस लौकी की सब्जी का तूमा निकालते हैं, तूमा बनाते हैं सूखा के, वो तूमा में भी पानी रखते हैं और इसमें मड़िया का पेज भी रखते हैं, मड़िया का पेज भी रखते हैं और पानी भी रखते हैं। तो ये पानी जो है लेके आ रही है और ये घर की ओर आ रही है। The flute was recorded for the video, so it's difficult now for him to play the flute and then even, I mean, you know, he's drawing right now, so. We could take that up as another program because he plays multiple instruments, so we could maybe have him. Thank you, Shushilji. Beautiful. ये एक जो महिला है, ये महिला अपने घरेलू जो उपयोग में आने वाले चावल जो खाना बनाते हैं उस खाने की तैयारी में ये सूपा सूपा में जो बांस का बना हुआ है उस सूपा में चावल को रख के ये चावल भूनने के बाद में इसमें इसमें फिर ये अपना खाना बनाएगी। एक औरत एक महिला पानी ला रही है और एक जो है खाना बनाने की तैयारी है, इसमें रखा हुआ है, ये भी टोकनी है, ये टोकनी बोलते हैं, इसमें चावल रखा हुआ है, ये फूल फूल के इसमें रखते जा रही है और we will let you know, Monisha. He does exhibitions and he does have a lot of artwork. So after the program, we could, you know, maybe ask him for a showcase sometime. And yes, if somebody is interested in, you know, getting it for their homes, it would be wonderful. And yes, Fauzia, it would be wonderful if we can really, you know, promote. There's so many aspects of Bastar. This is one craft. The Dokra metal is wonderful. It's the metal and it has some lovely forms. And whatever he's drawing, you will actually see the same figurines in metal. And very, very fine craftsmanship. बहुत बढ़िया खेम जी। जी अभी ये आपने क्या चित्र बनाया, ये ये हाँ, फॉर्म है, ये आदमी है। हाँ ये आदमी है। हाँ, खेत खेत की ओर जा रहा है मैम। हाँ, खेत में ये बैलों को खेत की ओर ले जा रहा है और नांगर नांगर जो चलाते हैं यहाँ पर। हाँ, नांगर नांगर चलाएगा ये। हल जो बोलते हैं वही ना। हाँ हाँ हल हल।
हल चलाएगा ये जी। ये एक जनजीवन को दर्शाने वाला सामान्य सा चित्र बना रहा हूं मैं, अभी तो फ्रेम थोड़ा छोटा है जी, हाँ बड़ा फ्रेम मिलता तो यहाँ आने बड़े फ्रेम में क्या है, पूरा जनजीवन का चित्रांकन होता है, क्योंकि तो जीवनी जितनी होती है, जीवन में जितने भी घटनाक्रम है, इनके दैनिक रोजी रोज रोजमर्रे में जो काम आता है, ये बहुत चित्र बनाते हैं। बढ़िया, बहुत बढ़िया। Look at that. Oh my God. बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। उसका रस निकाला हुआ रस है ये हल्दी का, हल्दी का, ये हाँ हल्दी का रस। बहुत बढ़िया, ये प्राकृतिक रंगों में और कौन से रंग आप यूज करते हैं खेम जी? जैसे अभी आपने तीन रंगों के बारे में ये बोला, तो ये दो रंग तो ये हो गए, मैं सेमी पत्ते का रंग हो गया और हाँ दूसरा हल्दी का हो गया, तीसरा हाँ है जो लाल मिट्टी नदी के किनारे जो मिट्टी मिलती है साफ साफ वाली, उसमें एक पीले कलर का मिलता है और एक लगभग गुलाबी या लाल टाइप का कलर मिलता है, साफ पत्थर रहता है वो, और हाँ एक है खड़िया पत्थर जिसको बोलते हैं, खड़िया पत्थर जो सफेद रंग का निकलता है, वो हाँ सफेद रंग के लिए जैसे सफेद रंग गेरू मिट्टी से उसको सरफेस कर देना है पूरा, ये जैसे बॉर्डर देख रहे हैं आप, इस बॉर्डर में पूरा सरफेस हो जाएगा, इस सरफेस के ऊपर फिर उस खड़िया चाक से, खड़िया चाक मिट्टी से उसका फिर वो चित्रांकन करते हैं, अच्छा और वो साफ पत्थर जो मिलता है उसको पीस के पानी में घोल के थोड़ा हल्का गोंद मिलाना पड़ता है, उसमें गोंद घोल के थोड़ा सा ताकि पकड़े रहे वो, नहीं तो छूट जाता है पेपर पे, तो हाँ वो गोंद मिला के करता रहा हूँ और आपके चित्रों में मैंने
नहीं देखा। हाँ नहीं, काला रंग जो है आजकल जो एक्रेलिक जो कलर हो रहा है, हाँ एक्रेलिक कलर में जो काले रंग का उपयोग मैं करता हूँ। जैसे ये चित्र बन गया, ये चित्र आप देख रहे होंगे, इसमें हरे रंग का ही आउटलाइन है। हाँ मैं उसमें क्या करता हूँ, एक्रेलिक में, अभी आप देखेंगे कुछ चित्र एक्रेलिक में, उस एक्रेलिक में जो है, एक्रेलिक उसमें चित्र में कलर अलग अलग देखिए, जैसे ऊपर का कलर अलग, नीचे का कलर, इस टाइप से, ये देखिए हाँ इस टाइप से कलर। ये यहाँ का बस्तर का दशहरा का है, दशहरा हाँ पर्व का है। तो ये इस ढंग से काला बॉर्डर जो है, यहाँ भी देखेंगे काला बॉर्डर दिख रहा होगा, ये है ना। और ये चित्र को उभारने के लिए, चित्र मतलब थोड़ा सा हाँ अच्छा अट्रेक्टिव लगे, इस नाम से उसका बॉर्डर हाँ जो है, लेकिन शैली वही रहता है, शैली वही है, शैली हाँ में कोई परिवर्तन नहीं आया है। रंगों का थोड़ा सा इस्तेमाल जो है, अच्छा लगे, थोड़ा अट्रेक्टिव लगे, इस कारण से उसका काला रंग का उपयोग करता रहा हूँ मैं। बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। आपने काले रंग के बारे में जब आ, आ, बोल रहे थे आप, तो हाँ काफी सारे क्राफ्ट, आर्ट और क्राफ्ट में काला रंग का थोड़ा सा एक जी, टैबू है कि भाई अच्छा। काला रंग, कोयला तो उपयोग में आता ही नहीं है। हमारे नहीं, कोयला का उपयोग नहीं करता पास, जब मैं जो बोल रही थी कालाहस्ती का जो कलमकारी है, वहां जी। पे वो लोग इमली का जो बीज होता है हाँ, जला करके जी, उसका उपयोग करते हैं आउटलाइन के लिए। वो हाँ, जी, कपड़े पे बहुत ही सुंदर पेंसिल की तरह आता है। अच्छा, तो ऐसे करते हैं। आप तो चावल की घास के बारे में बात हुई, जो वो जला करके आप काला रंग जो निकालते हैं हाँ, उसका। उसमें हाँ, तेल तेल और मिलाते हैं, उसमें गोंद नहीं हाँ मिलाते, तेल, उसमें तेल मिलाते हैं जी, उसमें तेल हाँ, मिला के और करते हैं उसको। काजल भी वैसे ही तो बनता है, जो हाँ, उसमें तेल मतलब है। हाँ जी, घी और इसके साथ, ऐश के साथ। तो बहुत बढ़िया खेम जी। हम अब ऑडियंस से कुछ अगर क्वेश्चंस हो तो हम लेना चाहेंगे। आपके पास अगर खेम जी को पूछने लायक कुछ है तो वी विल अनम्यूट यू, एंड प्लीज इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस। नमस्ते। हाय खेम जी, आप लोग मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया। पहले मैं बहुत इम्प्रेस हूँ, बहुत खुश हूँ कि आप इतनी सारी अच्छी चीजें एक साथ कर रहे हैं। तो जो मेरा धन्यवाद। वो उसके बारे में तो खैर मैं बाद में कुछ बात करूंगी, लेकिन मेरा सवाल ये था कि जैसे शर्मिला जी ने एक साड़ी बनवाई उससे, तो इस तरह क्या और लोग भी हैं? क्योंकि मैं एक जो हैंडलूम के लिए जो प्यार है, जो प्रेम है, वो शेयर करती हूँ शर्मिला जी के साथ। तो मैं जानना चाहती हूँ कौन लोग हैं, यानी जिनको आपके काम में दिलचस्पी है, यानी कस्टमर्स कौन हैं या आर्ट लवर्स जो हैं, तो वो जो आपकी आर्ट है उसकी उसका यूटिलाइजेशन क्या है? क्या वो दीवार पे लगाने के लिए है? क्योंकि बस्तर में तो जाहिर है कि वो रिलीजियस पर्पजेस से उसकी एक तरह से वो उसकी बुनियाद है, लेकिन उसकी उपयोगिता, ये आप जो काम आपने करना शुरू किया उससे किस तरह बढ़ी है? हाँ नहीं, देखिए अभी जैसे दीवार में जो आयोजन के समय बनाते रहे मैं, वो क्या होता है, आयोजन के बाद जैसी रंगाई पुताई होती है तो वो उसको वॉश आउट कर देते हैं, पोत देते हैं उसको, वो रखते नहीं है परमानेंटली, उसको रखते नहीं है। मैंने देखा जो बाहर के लोग जो हैं, जिनको इस कला से रुचि है, भित्ति चित्र या अपन लोक चित्र जिसको बोले, तो इस लोक चित्रों में जिनको रुचि होती है, वो एक विषय दे देते हैं मुझे कि मुझे जनजीवन से संबंधित चाहिए, या मुझे दशहरा का कुछ चाहिए, यहाँ की रीति रिवाजों के कुछ जैसे त्योहार हैं उनका मुझे चित्र चाहिए, तो उनके डिमांड के हिसाब से फिर मेरे को बना के देना पड़ता है। तो वो रुचि वाले आदमी जो है, कहीं कहीं कला जगत से या साहित्य जगत से जुड़े हुए लोग होते हैं, जिनको लगता है कि इस रचना को हमको घर में सजा कर रखना चाहिए। तो ऐसे कई लोग हैं बाहर, विदेश में भी, विदेश भी आए, विदेशी भी आए, यहाँ भारत देश में भी अपने कई स्थानीय लोग जो हैं, अलग अलग प्रांत से आए, उन्होंने यहाँ से पेंटिंग मुझसे खरीदा भी है, और कुछ जैसे बनाने को ऑर्डर भी दिए, तो उनके उनके डिमांड के आधार पे उनको फिर बना के दिए होंगे जी। जी, क्योंकि ये काफी दिलचस्प है मेरे लिए। मतलब मैं, मेरा जो फील्ड है वो साहित्य है, तो मैं तो ज्यादातर इंडियन लिटरेचर के साथ काम करती हूँ। तो जब आप ये बता रहे थे कि किस तरह जो
दीवार पर जो चित्र बनाया जाता था आप उसको कपड़े पर लाए या आप दूसरे मीडियम में लाए। तो मैं सोच रही थी कि इवन पुराने जो संस्कृत और इवन इसके बाद भी ड्रामास वगैरह लिखे गए, तो सबसे पहले उसको कई बार उन ड्रामास को जो असल में साहित्य था, जो लिटरेचर था, महाकाव्य था, उसको इस तरह से पट पर चित्रांकित किया गया ताकि एक तरह से कह सकते हैं कि वो हमारा पुराना एंशियंट इंडियन प्री मॉडर्न चलचित्र या सिनेमा का एक तरीका था। तो मुझे उसकी भी कुछ याद आई कि जैसे लोग कहानी सुना रहे होते थे, और कुछ संस्कृत प्रोफेसर्स के लेक्चर्स भी मैंने लिटरेचर के प्रोफेसर्स के अटेंड किए, तो वो सिल्क के कपड़ों पे इसी तरह की चीजें होती थी। तो चूंकि मुझे लिटरेचर में दिलचस्पी है, मुझे परफॉर्मिंग आर्ट में दिलचस्पी है, इसलिए हम समन्वय कर रहे हैं। तो मुझे लगा कि एक और इस्तेमाल ये हो सकता है कि वो जो लक्ष्मी की जो कहानी है, खास तौर पे जो बस्तर, क्योंकि हर रीजन का एक अपना नैरेटिव है, तो एक और तरीका हो सकता है उसको प्रमोट करके कि हम साथ साथ ओरल ट्रेडिशन, एक समन्वय का एक सेपरेट इनिशिएटिव है, पोइट्री रेसिटेशन की आर्ट को हम प्रमोट कर रहे हैं एज एन आर्ट पोइट्री रेसिटेशन, और उसके जरिए जो इंडिया का फोक ओरल ट्रेडिशन है या क्लासिकल ओरल ट्रेडिशन है, उसकी तरफ लोगों का ध्यान आकर्षित कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये काम भी किया जा सकता है कि इस आपका संबंध में चित्र। बोलना चाहूँ, इस जी संबंध में जी जी बताना बिल्कुल चाहूंगा। हाँ, मेरे जो बड़े भाई जी हैं श्री जी हरिहर वैष्णव जी, वो इस अलिखित महाकाव्य को जी यहाँ के जितने भी जगार हैं, विशेष रूप से लक्ष्मी जगार, धनकुल तीजा जगार, पाली जी जगार और आठे जगार, ये चार महाकाव्य हैं, उन्होंने उसको लिपिबद्ध कर दिया है और प्रकाशित भी हुआ, वाह पुस्तक भी प्रकाशन हो चुका है उसका। लक्ष्मी जगार, धनकुल वाह तीजा जगार, आठे जगार, बाली जगार, ये चारों पुस्तक का जो है अलिखित महाकाव्य था, उन्होंने उसको लिखित में और उसमें जितने भी चित्र बनाए हैं वो मेरे द्वारा बनाए, प्रकाशन हो चुका है उसका, किताबों का प्रकाशन हो चुका है। बहुत अच्छा। तो अभी तो आप, जाहिर है हम आपकी ये जो चित्र कला है उस पर ध्यान दे रहे हैं, लेकिन शुक्रिया बताने के लिए, क्योंकि ये अपने बहुत सिग्निफिकेंट है। इट्स मोर देन जस्ट कि हाँ आप जो है वो चित्र बना रहे हैं, लेकिन वो चित्र जो बना रहे हैं आप, वो एक खास ट्रेडिशन से जुड़ा हुआ है, कल्चर से जुड़ा हुआ है, लिटरेचर से जुड़ा हुआ है, और आप बना रहे हैं प्राकृतिक रंगों से। तो मेरा एक सवाल है, फिर मैं दूसरों को बोलने दूंगी, तो वो है कि जो प्राकृतिक रंग है, अक्सर हम में से जो लोग हम उसको प्रमोट करना चाहते हैं या उस सोचते हैं कि वो एक जीवन शैली का हिस्सा होना चाहिए, प्लास्टिक से दूर रहना चाहिए, तो अक्सर ये सवाल उठता है कि लेकिन वो उनको प्रिजर्व करना मुश्किल है ना? तो जैसे तो कुछ उसके बारे में आप कहना चाहते हैं कि जैसे जब आप क्या कोई तरीका है उसको, आई मीन शर्मिला भी बता सकती हैं क्योंकि शर्मिला आप आर्ट एक्सपर्ट हैं, आई मीन टेक्सटाइल आर्ट एक्सपर्ट हैं, तो कुछ उसके बारे में, आई थिंक ये एक मौका है, कई लोगों के जहन में ये सवाल हो सकता है। खेम जी आप कुछ कहना, बोलिए या दोनों दोनों? हाँ बोलिए खेम जी, आप मैं बोल रहा था, इसमें। जैसे मैं रंगों का जो इस्तेमाल अभी कर रहा हूँ, ये सीधे जी सीधे पत्ते को तोड़ के उसको कूट के पीस के उसका रंग निकाल के कर रहा हूँ। यदि इसमें कोई ऐसा चीज मुझे मिलता हो, मैंने जो कोई यदि जानकार हो जो मुझे जानकारी दे कि इसमें और कुछ रसायन मिला दिया जाए जिसका उसका रंग तो वैसे ही ओरिजिनल ही रहे, लेकिन पकड़ जो है कपड़े में हो या पेपर में हो, उसकी पकड़ जो है वो स्थायी हो जाए, ये ऐसा मेरा मानना है। यदि कोई जानकार होगा इसमें तो वो जैसे इसके बारे में जानकारी दे सकते हैं मुझे, क्योंकि मैंने आज तक इसका प्रयोग नहीं, तो मैंने काम किया केम जी इस सीधा रंग निकालते पर, गया और सीधा सीधा मैंने कर दिया। जी आई वुड लाइक टू हैव अ साड़ी माय माय रिसर्च वाज अ नेचुरल डाइज फॉर कॉटन, तो जी मैंने नेचुरल डाइज यूज किया, पत्तों से और फूलों से और पेड़ के जो ये होते हैं बार्क जो होता है उससे, रूट्स से निकाले। तो मैंने 12 रंग निकाले, कलविल के पूरे 12 रंग मैंने यूज किए थे, और उसमें हम ज्यादातर फिटकरी यूज करते थे। फिटकरी से एक प्रोसेस है जहाँ, अच्छा हाँ फिटकरी जो हम कॉटन के प्रोसेस में यूज किया हमने, तो उसका जो प्रपोर्शन है उसका मॉडेंटिंग बोलते हैं उसको, तो जी कई स्टेजेस पे आप कर सकते हो। जैसे आपने
पहले फाइबर को फिटकरी में भिगाया, उसके बाद में नेचुरल डाई में डाला, फिर से फिटकरी में भिगाया, ऐसे करके अच्छा। हर एक अंग का एक एक रेसिपी है, उसका एक प्रोसेस है, उसमें हो सकता है। बट ये जो रंग है, रंग में मिला करके जो अगर आप पेपर पे करना चाहो और उसका लाइफ अगर हम बढ़ा सकते हैं तो हम पेपर में कर सकते हैं, क्योंकि मैंने देखा कि काफी सारे जो ये नेचुरल डाइज जो होते हैं पेपर पे रहते हैं, बट काफी सारे मेरे पास एक पेंटिंग थी, चीटी हो गई थी उसमें, और चीटी पूरे वो जो बेरीज का जो रसायन है वो उसने खा लिया था। तो एक स्कर्ट था, पर्पल स्कर्ट, तो वो स्कर्ट गायब हो गया, सिर्फ आउटलाइन रह गया और स्कर्ट गायब हो गया। फफूंद आ जाते हैं जैसे ज्यादा दिन तक रखेंगे, खासकर बरसात के दिनों में नमी जैसे पड़ेगा ना, इसमें फफूंद आ जाता है। फफूंद होने से रंग जो है ना वो फीका पड़ने लगता है, जो एक दो साल रहता है, दूसरे साल तीसरे साल आप देखेंगे रंग थोड़ा सा फीका पड़ जाता है। जी, काफी सारे क्यूरेटिव मेथड्स हैं जो म्यूजियम्स में भी यूज होते हैं, जहाँ पे बहुत पुरानी चीजें रखते हैं वो लोग बहुत अच्छी तरीके से करते हैं। इसका मेरे हिसाब से है कोई हल, हम इस पे काम कर सकते हैं आगे। मेरी एक कलीग है पूर्णिमा, यहाँ पे है वो, पूर्णिमा एक्चुअली नेचुरल डाइज में बहुत काम कर चुकी थी। अच्छा। तो शायद पूर्णिमा से हम बाद में डिस्कशन कर सकते हैं। तो केवल एक प्रश्न है अक्षता कुट्टपाटी से, वो पूछती है कि रंगों में ऐसा कोई ये है कि थोड़े पॉजिटिव रंग हो और थोड़े नेगेटिव रंग, ऐसे कुछ है क्या? जो आप रंग यूज करते हैं उसमें उसका कुछ आप लोग एट्रीब्यूट देते हो कि ये पॉजिटिव रंग है और ये नेगेटिव रंग है? जैसे देखिए हल्दी का रंग जो है, हल्दी मतलब पीला रंग जो है, पीला रंग जो है, पीला रंग प्रदर्शित करता है। हल्दी चढ़ाते हैं जैसे शादी शादी होती है उसमें जो चढ़ाते हैं तो शरीर में लेप जो देते हैं उसके लिए बहुत अच्छा माना जाता है। और हरा रंग जो है, हरा जो सेमी पत्ते का रंग जो मैं निकालता हूँ, ये दोनों पॉजिटिव रंग है, प्रकृति से जुड़ा हुआ। क्योंकि बस्तर की जनजाति और जितने भी गैर जनजाति है वो चूंकि बहुत ही यहाँ पर प्राकृतिक चीजों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे पत्ते का है वो दोना बना लेंगे खाने के लिए, दतौन का उपयोग करते हैं, जो वनोपज होते हैं उसका संग्रहण करते हैं। तो प्रकृति से जो जुड़े हुए लोग हैं वो इस ढंग से रंग को ज्यादा महत्व देते हैं, और पॉजिटिव ही होता है। नेगेटिव इसलिए नहीं बोल सकते क्योंकि नेगेटिव इसमें कुछ काले रंग का बस उपयोग जो है केवल कोयले का उपयोग मना करते हैं, कोयले को अपशकुन माना जाता है, अपशकुन बोलते हैं उसको जी, इसलिए काले रंग का उपयोग नहीं करते। भले आप पोस्टर कलर या दूसरे रंगों का आप काला रंग लगा सकते हैं बोलते हैं, लेकिन कोयला नहीं चलाना है, कोयले का बहुत निषेध है, कोयला नहीं यूज करते। मुझे याद है हम छोटे थे तो हम ये आंगन में चार पत्थर ये सब खेलते थे, तो हर घर के सामने रहता था कोई ना कोई, यू नो, कोयला पड़ा रहता था, तो हम कभी कभी हो जाता था कि लेकर के डाल देते थे, यू नो, बना देते थे। तो बड़े बुजुर्ग आके बोलते थे पहले इसका सफाई करो, और वर्षा मेरी कलीग है, NIFT में काम करती है, तो वो काफी आर्टिस्ट से काम करती है, आर्टिस्ट के साथ काम करती है, क्राफ्टमैन के साथ काम करती है। तो उनका प्रश्न ये है कि जैसे आप का जो ये आपकी जो कला है, बस्तर में कौन गांव है ना आपका, गांव कौन सा है? कोंडा गांव। हाँ, कोंडा गांव में या फिर बस्तर में और कितने ऐसे चित्रकार हैं, आप जैसे कलाकार हैं क्या? और मेरे साथ में यहाँ कोंडा गांव में काम करने वाले 2-3 लोग हैं, और जो पुराने जो रहे हैं वो आज दुनिया में नहीं रहे हैं, जो पुराने काम कर रहे थे वो गांव से जुड़े हुए थे, लेकिन उनको इससे आजीविका नहीं मिलती थी, आजीविका का साधन नहीं होने के कारण वो या तो बेल मेटल में चले गए, कुछ दूसरे क्राफ्ट में, या फिर आयरन वर्क कर लिए, या साफ पत्थर की मूर्तियां बनाना चालू कर दिए इस ढंग से। तो वो अब क्योंकि देखिए मैं नौकरी पेशे वाला आदमी था,
मेरा शौक नहीं था, मैं तो इसे आत्मसात कर लिया हूँ। हाँ ये मेरा, ये जो कला का सेवा जो कर रहा हूँ मैं, ये मैंने पूरे ऑल ओवर बस्तर में ये पहला व्यक्ति मैं ही हूँ, मेरा सौभाग्य कहना चाहिए, जो इस कला को मैं आगे बढ़ाया हूँ। लेकिन अब क्योंकि मेरी नौकरी थी, मेरी पेट पूजा होती रही है, तो मैं इसी पे हाँ आश्रित नहीं था। मैं या शौक कहिए या जो भी कहिए इसको, लेकिन शौक से नहीं किया मैं इसको। मैं चूंकि बस्तर में रह के जितनी भी परंपराएं हैं, यहाँ जितनी भी रीति रिवाज हैं, जितने भी तीज त्योहार हैं, उन सब में मैं इन्वॉल्व रहा हूँ, उनके साथ खेला कूदा हूँ, उनके साथ में पला बढ़ा हूँ, तो निश्चित रूप से मेरे जो मन में जो बात आई उसको ये मैंने आगे बढ़ाया। जी बढ़िया बढ़िया। मेरा एक और छोटा सा सवाल है किम जी, थैंक यू। मेरा ही नाम वर्षा गुप्ता है, जी जी अभी ये क्वेश्चन मैंने ही पूछा था। जी मेरा नमस्ते जी एक जी जी तो एक एक सवाल है और एक कमेंट भी है। तो कमेंट तो ये है कि जो अभी काले रंग की आप लोग बात कर रहे थे, तो ये बड़े जी अजीब सी बात है कि हम किसी चीज में एक रंग को इतना पॉजिटिव मानते हैं और वही कलर कहीं और जाके बिल्कुल नेगेटिव हो जाता है। तो जी जैसे काला रंग है, तो जी हमारी जो कम्युनिटी है उसमें जब लड़की विदा होके जाती है तो जी सारी दुनिया कहती है कि काले रंग की कोई चीज पहन के नहीं जाते, है जी हाँ जी ना? जी लेकिन हमारे यहाँ लड़की को चूड़ी काले रंग की पहनाई जाती है अच्छा और उसको शुभ अच्छा माना जाता है। जी जी तो जी ये भी बड़ी अनयूजुअल बातें होती है। अच्छा जैसे ये जब मेरी शादी हुई तब मुझे पता चला कि इस घर में जी काला रंग को ऐसे शुभ मानते हैं। तो जी हाँ, तो एक तो वो था, जी और दूसरा मैं पूछ रही थी कि जैसे आज की डेट में सब कुछ डिजिटल होता जा रहा है, जी लोग बहुत कुछ यूट्यूब पे और ऑनलाइन पे काम कर रहे हैं, तो जी आपको क्या लगता है, अगर आपको कोई मौका मिले, या जी आपको किस तरीके से आप सोचते हैं कि आप अपनी कला को जी आगे लेके जा सकते हैं? जैसे आज समन्वय ने जो कुछ किया, ये तो आपको एक प्लेटफॉर्म मिला अपनी बहुत बहुत बड़ी चीज है कला मेरे लिए। दिखाने का, है ना? जी सो जी जी अगर आपको ऐसा कोई चीज लगती है जिससे आपको लगे कि मेरी कला एक्चुअल में लोग लेके और खरीद सकते हैं और देख जी सकते हैं, तो जी उसके बारे में आपके वो क्या कहना चाहेंगे? आप हैं मेरा आपके मन कहना में कोई है, विचार? हाँ मेरा मेरा सिर्फ यही कहना है मैम कि जैसे इस कला को एक सीमा के भीतर न बांध के, जैसे वर्कशॉप के माध्यम से वर्कशॉप करें अपन कहीं कहीं, जहां जी पर जैसे जाने आने का, रहने का, खाने पीने का ठिकाना सही हो, और कुछ बच्चे जो हैं इसमें जुड़े, और उसको बनने के बाद उसका विक्रय हो। क्योंकि देखिए कुछ समस्या जो होती है, सबसे बड़ी अर्थ समस्या, आर्थिक समस्या जो होती है नहीं, वो ना। तो हम समझ गए, क्योंकि आप अपनी नौकरी के साथ इसको, कला को रख पाए। जी बाकी जी जी लोग को मुझे आई एम श्योर इतने पैसे नहीं मिल रहे होंगे और जी इसीलिए वो दूसरे कामों में चले गए। जी हाँ वही वही कारण वही था, लेकिन मैंने इसका जीवित इसीलिए रखा हूं क्योंकि इस परंपरा को आगे बढ़ाने वाला और कोई नहीं है। एक दो लोग हैं तो वो भी वैसे ही काम करते हैं, जी जिनका कोई खरीदने वाले तो आते हैं, जैसे 10 पेंटिंग देख लिए तो एक दो पेंटिंग खरीद के ले गए, बहुत बड़ी बात हो जाती है उसके लिए। मैं चाह रहा हूं जी कि एक राज्य स्तर पे इसका कोई ऐसा कार्यक्रम चले, जिससे इसको और भी प्रगति प्रगति के पथ पर इसको आगे और बढ़ने का मौका मिले। लेकिन जी इसमें समस्या होती है, जैसे कोई बजट का प्रावधान आता है, जैसे इसके पेपर का है, रंग का है, आने जाने का है, खाने पीने का है, रुकने का, ये सारी व्यवस्था, मतलब मैं बिल्कुल देखिए बहुत ही पॉजिटिवली और मतलब बिल्कुल प्रैक्टिकली बात बता रहा हूँ मैं आपको, नहीं क्योंकि नहीं ये समझते हैं। समस्या आती है हमेशा। हम जब भी गए हैं पहले, जो एक कार्यक्रम होता था उसमें जो वस्त्र मंत्रालय की तरफ से जो क्या बोलना चाहिए, एक संस्था होती थी, उसके माध्यम से हम लोग जाते थे, तो वो रहने खाने पीने का सब, आने जाने का सब मिलता था। लेकिन अब चूंकि वो नहीं हो रहा है, अब आप केवल जाएंगे, आप अपना प्रदर्शन करेंगे, बिक्री हुआ तो ठीक, नहीं हुआ तो मुश्किल है, इस टाइप से। तो एक मैं चाह रहा हूँ कि मैंने छोटा सा एक निवेदन करना चाहूँ अपने अपनी सरकार से भी, और भारत सरकार से भी निवेदन करना चाह रहा हूँ मैं, कि इसके लिए कोई ऐसा प्लेटफॉर्म तैयार करें ताकि ये लुप्त तो प्राय कला है, एक प्रकार से लुप्त तो प्राय है, इसकी इसका कोई मैंने सामान्य हिसाब से देखा जाए तो
मान्यता नहीं के बराबर देते हैं, लेकिन यहाँ के लोकल आदमी समझ पाते हैं कि वास्तव में ये कला कहाँ तक जा सकती है। और मैं चाहता हूँ कि मर्मज्ञ जो है इसमें विशेष ध्यान दें और इस कला को आगे बढ़ाने में साथ दें, मदद करें। जी धन्यवाद। आपका क्या सवाल है, आप क्या पूछ सकती हैं, मुझे समझ में नहीं आया। मनन, हेलो मनन, आप पूछ सकती हैं सवाल आपका। हेलो, हाँ बोलिए मनन। हाँ जी नमस्ते। तो बस्तर में एक पंचलोहा नाम से भी एक आर्ट मतलब बहुत फेमस है, हाँ, पंचलोहा यूज करते हैं जिसमें। कौन सा मेरे पंच लोहा का कुछ मेटल से बोलिए। बनता है पत्थर का। बेल मेटल, बेल मेटल। हाँ जी, वो ब्लैक होता है ना, तो वो उसका कोई कारण है या फिर वो सिर्फ उसके अपीयरेंस की वजह से ऐसा है? देखिए उसको बनाने का जो तरीका है वो हर एक डिजाइन जो है एक अपने आप में अनूठा रहता है, उसका मतलब दूसरा रूप नहीं बन सकता सेम। वो जब बनता है तो वो ढलाई करके निकलता है, सांचे में ढलता है और उसको मैंने भट्टी में डाल के निकाला जाता है। तो उसके भीतर जो मिट्टी रहती है और वो जो जलता है उसके कारण वो कालापन उसका दिखाई देता है। बेल मेटल में साथ में। अच्छा, तो जी उसको भी आप लोग मतलब ब्लैक होने की वजह से उसका कुछ सिग्निफिकेंस है ऐसा या फिर? आजकल थोड़ा सा मॉडर्न रूप ले लिया है मैम, उसको क्या करते हैं वो थोड़ा सा पॉलिश वॉलिश लगा के उसको साफ ऑफ करके थोड़ा सा चमक पैदा कर देते हैं ताकि कालापन न रहे। लेकिन कई लोग जिनको वास्तव में भट्टी से निकला हुआ डायरेक्ट वो चीज चाहिए, मैंने बिल्कुल ओरिजिनल चीज चाहिए, तो वो जी कुछ लोग ऐसे भी हैं जो ओरिजिनल पसंद करते हैं, कुछ लोग चमक टोले पसंद करते हैं, इस अच्छा, टाइप से। जी, और बेल बहुत मेटल के शिंग कारीगर जी, कोंडागांव में बहुत है, मेरे गाँव में बहुत सारे हैं। मैं गई हूँ वहां पर तो मैंने देखा, तो आजकल गोल्डन कर देते हैं कुछ हाँ, या। वो हाँ जी थोड़ा सा मैंने परिवर्तन जो आ रहा है उस परिवर्तन में उनके उसके पीछे वही आर्थिक जो वो है लाभ है हाँ जी हाँ जी ना, आर्थिक लाभ है उसके कारण, चमक के कारण वो विक्रय विक्रय की दृष्टिकोण से बनाया जाता है। थैंक यू। जी मैम, मनन मेरी स्टूडेंट रही है, ये सेकेंड ईयर डिजाइन प्रोग्राम में है, तो उन जी लोगों को बहुत उत्सुकता होती है कि कलाकारों से काम करे। और हमारे ऑडियंस में जोगी सर भी हैं। जोगी सर नमस्कार। जोगी पांगल आपके साथ बहुत काम कर चुके हैं बस्तर में, आप पहचानते योगी होंगे। पंगाल जी। हाँ, हाँ, तो वो भी है ऑडियंस में। अच्छा एक सवाल सुनीला सनी नायडू करके जो दिख रही है, वो मेरी बहन सैंडिएगो से है वो, और वो अच्छा काफी देख चुकी है रंगों के बारे में, बट उसका सवाल ये है कि लाल, अगर एकदम लाल रंग अगर हमको चाहिए, जो जी, बिजली जो निकलती है तो वो एकदम लाल नहीं होती है ना, तो वो गेरुआ कलर होता है, तो एकदम गेरुआ कलर। लाल अगर चाहिए तो कौन सा रंग, प्रकृति से कौन सा रंग निकलेगा लाल? अब वो एक टेसू का फूल जो होता है मैम, टेसू हाँ टेसू जो यहाँ फरसा फूल बोलते हैं उसको, हाँ वो फरसे के फूल का, लेकिन वो लाल रंग नहीं निकलता, उसका थोड़ा सा नारंगी ऑरेंज कलर, हाँ एकदम प्योर लाल नहीं दिखेगा, वो अच्छा, नारंगी रंग निकलता है उससे, है ना। उस फूलों को भी पका के उसको उबाल, जैसे खासकर होली में हमारे यहाँ पिताजी बहुत पहले लगभग 40-50 साल पहले उस टेसू के फूल को ला के पानी उसके उबाल के उसको फिर उसका इस्तेमाल करते थे होली के समय, विशेष हाँ रूप से होली के समय ही खिलता है वो। जी, तो वो ऑरेंज करके, ऑरेंज कलर, लाल रंग नहीं निकल पाता उससे। हाँ, नारंगी निकलता है। अनेटो करके भी एक रंग है जो जलेबी में, जलेबी का जो रंग निकलता है उसका जी भी हम इस्तेमाल करते हैं टेक्सटाइल में। जी तो एक और सवाल था, इसमें व्हाट्सएप में आया है मुझे, ये पूछते हैं कि आजकल की पीढ़ी जो डिजाइनर्स हैं, जो आर्टिस्ट हैं, जी वो एक अलग ही किस्म की उनकी शिक्षा है, तो जी जो स्कूल में पढ़ते हैं, डिजाइन स्कूल्स में पढ़ती हैं या फिर आर्ट स्कूल्स में पढ़ते हैं, तो जी उनके लिए आपका संदेश क्या है? मतलब वो कैसे आप जैसे कलाकारों के साथ में कैसे काम कर सकेंगे, या ऐसे चित्रकला को वो कैसे सीख पाएंगे,
जी क्लास में तो ये कभी कभी पॉसिबल होता है, तो ये हाँ, बच्चों के लिए आपका क्या मैसेज है? ऑनलाइन के माध्यम से जैसे आजकल जो चल रहा है रिवाज में, आजकल जो हाई टेक्नोलॉजी जो है उस टेक्नोलॉजी के हाँ जैसे ऑनलाइन में, लेकिन उसको प्रोसीजर जो है सिखाने को तो मैं बहुत कुछ सिखा सकता हूँ, व्हाट्सएप के माध्यम से सिखा सकता हूँ या वीडियो भेज के सिखा सकता हूँ, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि जैसे मान लीजिए आज मुंबई से कोई सीखना चाह रहा है मेरे लिए यहाँ पर इस कला को, तो मेरी मेरी ऐसा ऐसी मान्यता है कि उसको थोड़ा सा देख भी लें, आके एक बार देख लें और नजर से देख लें और उस परिदृश्य को अपने दिमाग में बिठा लें, वो कैसे बनाता है, कैसे करते हैं, क्या करते हैं, तो उसके बारे में क्या विस्तृत जानकारी जब तक नहीं मिल पाएगी, उस कला को नकल करना एक अलग चीज हो जाती है। नकल हाँ करना एक अलग, मैं तो बता दूंगा नकल कर लेंगे, लेकिन उसके पीछे जो उसकी जो कहानी है, उसको क्यों बनता है, क्या बनता है, उसका हर दृष्टिकोण से उसको परफेक्ट जब तक दिमाग में नहीं बैठेगा तो आगे वो एक्सप्लेन नहीं कर पाएंगे, ऐसा मेरा सही मानना है। है, जी सही है। सो और कुछ कोई प्रश्न है तो, अगर सुशील जी का एक प्रश्न है, सॉरी मैं भूल गई, सुशील जी, सुशील जी पूछ रहे हैं कि अगली पीढ़ी जो आपके बच्चे हैं या जी आपके पोते पोती है, क्या जी ये कला में उनकी रुचि है, वो भी हाँ कर रहे हैं? हाँ परंपरागत शैली में मेरी सबसे बड़ी लड़की रायपुर में रहती है, लतिका वैष्णव है, वो 3 साल ट्रेनिंग की है सांस्कृतिक स्रोत एवं प्रशिक्षण केंद्र वाहलपुर नई दिल्ली से, अच्छा वो उसके स्टूडेंट लाइफ में, और वो आज इस चित्रकला को आत्मसात कर ली है और जो मेरी परंपरा जो परंपरागत जो शैली है उसको अपना के वो चित्र आजकल बना रही है। दूसरी लड़की जो है, छोटी लड़की जो है रागिनी वैष्णव, वो अभी अभी इसी शहर में ही मैरिज हुई है, वो भी इस चित्रकला को आगे बढ़ा रही है। तो एक एक पीढ़ी जो है, मैंने अपने बच्चों को, मेरा मेरा जो पुत्र है प्रद्युम्न जो भी वीडियो दिखा रहा है, वो भी कुछ इस शैली में दखल रखता है, क्योंकि रोजी रोटी का सवाल हो जाता है तो वो थोड़ा सा साथ नहीं दे पाता, तो इस कारण से मुझे ही करना पड़ता है पूरा काम। तो मेरी पीढ़ी जो है, मेरी पीढ़ी में दोनों लड़कियां जो हैं इस चित्रकला को आगे बढ़ा रही हैं, लोक चित्र के माध्यम से जो भी है उनका जो किताब में छापना है या किसी कहानी को लिखना है या कोई दूसरे किसी कवि हैं, कोई साहित्यकार हैं, उनके किताब में चित्र बनाना है, तो इसी इसी मैंने शैली को वो आगे बढ़ा रहे हैं। आज का ये प्रोग्राम एक्चुअली प्रद्युम्न के सहायता से ही हुई है। जी हाँ जी ये हाँ जी जो दो कैमरा लगा के हम काम कर रहे हैं, एक हाँ प्रद्युम्न चित्र दिखा रहा है और खेम जी जी डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं, तो ये जी टेक्नोलॉजी का जो ये था आज, एक बिल्कुल अच्छा सा नृत्य था, इधर से उधर उधर से बिल्कुल इधर, वो प्रद्युम्न के मोबाइल फोन उसका से ही पॉसिबल हुआ है। जो कहीं ना कहीं उसका साथ जो है, उसका मदद जो है ना रहा है, तो मेरी पोती भी अभी तैयार हो रही है, मेरी पोती जो है प्रद्युम्न की लड़की हाँ जो है वो भी अभी ड्राइंग बना रही है, तो उसको भी इसी कला में महारत हासिल करवाऊंगा मैं, ईश्वर की कृपा रही तो। ओके, वेरी नाइस वेरी नाइस। जी वी कैन टेक वन मोर क्वेश्चन इफ देयर इज एनी, एंड देन वी कैन वाइंड अप इफ देयर इज एनी मोर क्वेश्चंस। खेम जी नमस्कार, मैं जोगी पंघाल बोल रहा हूँ। नमस्कार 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 जोगी जी, तो बहुत अच्छा लगा आपका ये आपको देख करके, आपका काम देख करके बहुत ही अच्छा, क्योंकि धन्यवाद धन्यवाद। मैंने पंगाल जी कैसे हैं आप? बस बढ़िया मैं कब आ रहे हैं? बसते रहो। आने वाला हूँ, जल्दी ही हाँ आने आऊंगा इस के बार, लिए ये चलेंगे, कोरोना फिर के इस चलेंगे बार उदयनाराथ घूमने के लिए फिर। हाँ नहीं, मेरे को आना है और जी बहुत मिस करता हूँ मैं, कई साल हो गए अभी आए हुए हूँ। हाँ जी तो जी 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 हाँ, एक जो चीज मुझे लगी अभी अभी जो डेमोन्स्ट्रेशन देखा, एक जो जी चीज मुझे लगी कि जब आप 15-16 साल पहले, ऑलमोस्ट 20 साल पहले की जो ड्राइंग्स हैं आपकी, काफी उसमें लाइन ज्यादा होती थी, लाइन के उसमें और फ्लैट होती थी ड्राइंग, जी और अभी ब्रश के साथ इसमें एक तरह से वो 3 डायमेंशनल कैरेक्टर आता है, चलते जी हुए का,
उनके यू नो जो पैदल चल रहे हैं या तो आमतौर पे जो ड्राइंग होती थी वो फ्लैट हो जाती थी वहां पर, तो आपने उसका एक ये डायमेंशन निकाला है, उनको उस फील्ड से बाहर किया है ड्राइंग्स को एक तरह से। हाँ ये सही। हाँ जी, उसमें जैसे किसी चीज को जैसे चलते हुए दिखाना है तो इसको किस रूप में देखा जाए, वो स्टिल ना हो, स्टिल टाइप का ना लगे, वो थोड़ा चलता हुआ लगे, तो वो शैली को थोड़ा सा हल्का सा रिवाइज किया हूँ मैं, थोड़ा हल्का सा। इसमें वो एक एनिमेशन एनिमेशन का कैरेक्टर आ गया है ऑलमोस्ट। पहले कुछ कमेंट आए थे कि इसका एक जिस तरह से ये चीजें हमारे आसपास बदलती हैं उसका कैसे एक एक जो रिफ्लेक्शन है हमारे काम में आने लगता है, तो ये इंटरेस्टिंग। ठीक ठीक वैसे ही बात है पंघाल जी। वैसे ही बात है क्योंकि इसमें जो परिवर्तन जो नियम बना हुआ है संसार का है ना, तो इसी ढंग से इसमें भी थोड़ा सा परिवर्तन मैंने किया है हल्का सा, लेकिन शैली वही है। हाँ हाँ बिल्कुल जी। और हरिहर जी के बारे में सुनने बहुत अच्छा लगा क्योंकि मेरे पास उनकी पहली किताब है जब पहली आई थी, अभी जी तो जी तीन और आ गए हैं, आपने बताया तीन और हैं तो वो भी आके खरीदी हूँ। सभी सभी प्रकाशित हो चुकी हैं। हाँ जी वो मैं आके लूंगा। ओके ओके बिल्कुल स्वागत है आपका सर, आइए जी। बहुत बहुत अच्छा लगा जी जी धन्यवाद धन्यवाद। थैंक यू सर। अगर और कोई प्रश्न ना हो तो हम इस प्रोग्राम को समाप्त करते हैं। तो मैं खेम जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत ही बढ़िया सेशन। मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि मुझे इतने वर्षों के बाद में आपने मुझे इस मंच में लाके खड़ा किया, और समन्वय स्पेस का भी मैं बहुत शुक्रगुजार हूं, है ना। आप लोगों का विशेष रूप से पवन जैन जी का, फौजिया फारूखी जी का, सभी का मैं धन्यवाद ज्ञापित करता हूं कि मुझे इतने बड़े कार्यक्रम में मुझे आमंत्रित किया गया, बुलाया गया, मुझे बोलने का मौका दिया गया। इस कला को, इस कला के माध्यम, मैं कुछ नहीं हूं, इस कला को मैं चाहता हूं कि इस कला को आगे और बढ़ाया जाए। जो यहाँ की जो धरती है, यहाँ की जो मिट्टी है, यहाँ की जो देवी देवताओं जो है उनका आशीर्वाद बना रहे, और मैं चाहता हूं कि इसके माध्यम से मैं आगे बढ़ूं और इस कला को आगे बढ़ाऊं। आप लोगों का धन्यवाद, बहुत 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 शुक्रगुजार हूं, आप लोगों का आभारी हूं मैं जी। थैंक यू। खेम जी का नंबर और ईमेल आईडी मैं चैट पे डाल देती हूं, जो कोई भी आगे इसको मतलब कम्युनिकेशन में भी वर्कशॉप्स के लिए या आपका आर्टवर्क खरीदना है किसी को या कुछ और प्रोत्साहन करना है तो आप लोग डायरेक्टली खेम जी से कम्युनिकेट कर सकते हैं। मैं अभी चैट में उनका नंबर डाल देती हूँ। और थैंक यू सो मच, इट वाज लवली बीइंग हियर। थैंक यू फौजिया फॉर दिस अपॉर्चुनिटी, इट वाज लॉन्ग ड्यू but I was waiting for this special guest, so this is why. Yeah, बहुत शुक्रिया खेम जी आपका और शर्मिला आपका कि आप लोग समन्वय के साथ जुड़े। और मैं असल में ये कहना चाहती हूँ यहाँ की जैसे खेम जी आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं और आप खुद आर्टिस्ट हैं और खुद प्रमोट कर रहे हैं तो और नौकरी करते हुए कर रहे हैं, और ज्यादातर जो हमारी फोक आर्ट है, जो ट्रेडिशनल आर्ट है उन और जो ट्रेडिशनल और फोक आर्टिस्ट हैं उनकी स्थिति यही है। तो मुझे लगता है कि आर्टिस्ट आर्ट का काम करे ये अपने आप में ही बहुत बड़ी उसकी एक तरह से उसकी ऑफरिंग है सोसाइटी को, तो दूसरा सारा बोझ उस पर नहीं डाला जा सका। तो दूसरे लोगों को कल्चरल एक्टिविस्ट के तौर पर उसके साथ काम करना है और उसकी आर्ट को आगे बढ़ाना सिर्फ उसका काम नहीं है, दूसरे लोगों का काम है। तो हम ये जारी रखेंगे और मैं पर्सनली आई विल आपसे रابطہ कायम करूंगी, आपसे बात करूंगी, क्योंकि मुझको ना सिर्फ ये कि आपकी आर्ट में दिलचस्पी है बल्कि जिनमें उसको एक तरह से कलमबद्ध किया है वो फिटकरी डाल के जैसे रंगों का जो उसको मैं प्रयोग करके देखूंगा मैं, यदि पक्का हो जाए तो इसके अलावा और भी जो जानकार हैं उनसे संपर्क करूंगा मैं। आज तक के नौकरी मैं अभी 21 जुलाई अभी 2020 में रिटायर हुआ हूं मैं नौकरी से जी। अब मैं बिल्कुल मुक्त हो चुका हूं जी, हम इंतजार कर रहे थे जी। तो बहुत
बहुत शुक्रिया खेम जी आपका समन्वय पर आने के लिए और इस कला के बारे में बात करने के लिए, और हमसे जो कुछ हो सकेगा हम करेंगे, और ये जो है यात्रा जो है तो साथ में वो जारी रखें। और शुक्रिया शर्मिला ये करने के लिए और हमारे एडवाइजरी बोर्ड पे होने के लिए, और टेक्सटाइल आर्ट और फोक आर्ट और इस तरह की जो आर्ट है जो एक तरह से जो लोगों के सामने आसानी से नहीं आती है उसको हमारे मंच तक लाने के लिए, क्योंकि किसी को ये काम करना है तो शुक्रिया ये काम करने के लिए शर्मिला। विल कंटिन्यू टू डू सम गुड वर्क। थैंक यू सो मच। शुभ रात्रि। थैंक यू। शुभ रात्रि।